हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल टेक इंडिया। दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाला, अगर आपके पास यहाँ रियलमी कंपनी का फ़ोन और यहाँ पे दोस्तों फ़ोन में प्रॉब्लम आ रही है कि आप अपने मोबाइल फ़ोन में कोई भी वीडियो प्ले करते हैं या फिर दोस्तों आप अपने फ़ोन में अगर आप कोई बेल बजाते हैं, यानी कोई फ़ोन आता है और आपके फ़ोन में रिंगटोन बजती है तो वो भी धीरे साउंड सुनाई दे रहा था, कैसे आप इसको ठीक कर सकते हैं जानते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैं सिंपली आपको एक वीडियो प्ले करके दिखाता हूँ। यहाँ पे हमने यूट्यूब ओपन कर लिया है और यहाँ पे दोस्तों हमने यूट्यूब से प्ले की है वीडियो। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप इसका साउंड सुनेंगे तो बहुत ही धीरे और झजार सुनाई देगा। वॉल्यूम हमने फुल कर रखी है, तब भी इसकी साउंड जो है क्लियर नहीं आ रही है। फिर इसका दोस्तों आप कैसे इसको ठीक कर पाएंगे ये जानते हो। तो यहाँ पे सिंपली जो स्पीकर दिख रहा है आपको, इसके अंदर यहाँ पे एक आलपीन ले लेना है। एक आलपीन ले सकते हैं या फिर तुरपाई वाली सुई। तो इस तरीके से आपको इंसर्ट करना है। यहाँ पे देखिए आपकी स्पीकर की साउंड है अपना बदल जाएगी। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इसकी साउंड जो थोड़ी क्लीन और साफ़ हो गई है और तेज़ भी हो गई है। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को ठीक कर सकते हैं। जो आपका रिंगर है स्पीकर, आप इसको ठीक कर पाएंगे इस तरीके से। और ये तरीका दोस्तों आप मोस्टली एंड्रॉइड फ़ोन में यूज़ करके अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को ठीक कर सकते हैं। अगर दोस्तों ये तरीका आपको काम ना करे तो लास्ट में आपको स्पीकर चेंज कराने हैं तो आप स्पीकर चेंज करा सकते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों ये ट्रिक जरूर यूज़ करें, ये बहुत ही कामयाब है और बहुत ही सक्सेसफुल है। आप और जो ये ट्रिक है वो मोस्टली एंड्रॉइड फ़ोन में यूज़ करके अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को ठीक कर सकते हैं, अगर वो झरझरा रहा है या फिर आवाज़ कम आ रही है तो। अगर दोस्तों वीडियो चलिए प्लीज़ को लाइक करें एंड चैनल सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच।